सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हो आप सब। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताने जा रहे हैं आल्टो 800 की इंजन टाइमिंग। सो थैंक यू, वीडियो देखेंगे ध्यान से। ये है हमारा क्रैंक पॉइंट, जो कि क्रैंक की जो ग्रैरी होती है उस पे जो पॉइंट होता है। सो फ्रेंड्स, ये होता है क्रैंक का पॉइंट टाइमिंग का। सो फ्रेंड्स, अभी ऊपर कैम का टाइमिंग आप देखेंगे। ये फ्रेंड्स कैम का टाइमिंग, जो ये जो कट है इसको करेंगे हम आमने सामने स्ट्रेट। एंड फ्रेंड्स, एक बात ज़रूर याद रखना है कि जो काटर होती है वो हमेशा टॉप पर, काटर टॉप पर, क्रैंक की काटर टॉप पर, ये काटर टॉप पर, ये कट एंड ये। सो फ्रेंड्स, अभी डिस्ट्रीब्यूटर कप की टाइमिंग, ये हमेशा टॉप पर ऊपर एंड पिछली साइड ये रखना है, पिछली साइड। सो फ्रेंड्स, ये थी। एंड क्रैंक की काटर हमेशा टॉप पर, कैम की काटर भी टॉप पर, एंड दोनों पॉइंट स्ट्रेट सामने। सो फ्रेंड्स, अभी टाइमिंग हो चुकी है। सो अभी हम टाइमिंग बेल्ट करेंगे फिटिंग। सो थैंक यू। वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।